हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग, नमस्ते, प्रणाम, हर हर महादेव। आप लोग पूरी वीडियो देखना प्लीज़। नहीं बताना, नूर जाऊँ। मन था कहाँ, मन था कहाँ लेने के लिए। हम्म, तब था। टंगली फैला के सो रहे थे टंगली फैला के सो रहे थे, तन मन बना था। हम्म, ना, तार मन खुद नहीं था। हम्म, ठीक है, थोड़ा सा नहीं था। थोड़ा थोड़ा सा नहीं था। अगर होता बहुत कुछ होता। तो मत करो ना। वो तो है ही हो। वो तो हो। हाँ, बहुत बहुत हो। हम्म, बहुत हो, मैं जानती हूँ। मैं नहीं हूँ। मैं नहीं हूँ, आप है। हम्म, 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 हम्म। मेरे नसीब में कहाँ लिखा है सोने के लिए। हम्म, हम्म, थोड़ा सा एहसास नहीं हुआ। पेट ही नहीं भरा था। हम्म, जब तक पेट ना भरेगा। हम्म, हम्म। कोई ज़रूरी थोड़ा का है वही काम करने के लिए, ठीक है। खाली पास में रहने के लिए सुकून मिलता है। सोए थे। मैं वो, चुप रहो सब, चुप हो जाओ सब, सो जाओ, मैं भी सो जाऊँ। कम पास में सूतो, हाल चाल बात करो। कैसी ज़िंदगी है, कैसी जिंदगी, कुछ नहीं, झमनी का आखिर में मुझे सोने दे। हम्म, गधा बेच के आए थे। ना, मैं पीछे सोती थी।